ओडिशा रे बीएसएनएल ग्राहक भोगुचंती घन घन कॉल ड्रॉप समस्या या स्वीकार करिसंती खुद बीएसएनएल अध्यक्ष। बीएसएनएल 4G सेवा उन्नतीकरण पई हेउची कॉल ड्रॉप 4G सेवा पई सॉफ्टवेयर और टावर गुडी को अपग्रेड करा जाउची। एबे ए समस्या आगामी दिन रे रहिबो नाही। चलित वर्ष 1700 टी टावर ओडिशा रे प्रतिष्ठा हेबो। एबे सुधा 800 टी टावर बसी सारिछि। आसंता जून सुधा आउ 900 टी टावर प्रतिष्ठा हेबो। तेबे एथिरु 256 टी टावर नक्सल अंचल रे प्रतिष्ठा हेबार अछि। या सहित प्रथम थर पई बीएसएनएल फाइबरनेट नेथिबा ग्राहकों पई शुभारंभ होईछि इंटरनेट फाइबर टीवी सेवा बा IFTV। तेबे एही सेवा ग्राहकों को बिना शुल्क रे उपलब्ध हेबो। परे 250 टी चैनल शुल्क मुक्त रहिबा सहित प्राय आउ 300 टी चैनल पई देय देबाको पड़िबो। तेबे डीटीएच प्लेटफॉर्म रे हाई डेफिनेशन क्वालिटी परी बीएसएनएल तार ग्राहकों को एही सेवा उपलब्ध कराइबो। एथिपई ग्राहक स्पाई प्रो आप रे निजर फाइबर सेवा नंबर टी को पंजीकृत कराइबा परे ओटीपी जरिया रे तांको एही सेवा उपलब्ध कराजिबो। When a new technology is put, there is small optimization needs to be done. But though we are meeting the TRI, even then we are ensuring when we put the new towers, we meet the TRI benchmark. We are meeting the TRI benchmark. Though we are meeting the benchmark, we have put a crack team at every circle. Odisha also we have a circle who's just on a war footing basis. I think today we are glad to announce the inauguration of this IFTV in Odisha, Which is exclusively free for BSNL's FTTH consumers totally. Almost identically we have done it for the mobile consumers where we have the BSNL Intranet TV, which is also available free of cost for all our mobile consumers, free entertainment, and all our FTTH consumers, free entertainment is IFTV. यही जो सर्विसेस माध्यम रे हमर बीएसएनएल स्काई प्रो सहित कोलाबोरेशन रे सर्विसटा आमे दउछु। सेही जो स्काई प्रो रो गोटे ऐपटा हमर डाउनलोड करिवार अछि। केमति आमे पाइबा जे स्काई प्रो ऐपटा को डाउनलोड करिकि तापरे जो हमर कस्टमर जो अकाउंट्स तार जो एफटीटीएच नंबर जोटा अछि आ मोबाइल नंबर देके से ओटीपी पाइला परे सेटा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस हबो। से रजिस्ट्रेशन परे से जो कस्टमर टी से ए जो ओटीटी सर्विस पाई पारि। एई सर्विसटा फ्री ऑफ कॉस्ट आउ बीएसएनएल जो भारत फाइबर आम आमर ब्रांड नेम कहूँ भारत फाइबर ताकू बीएसएनएल एफटीटीएच सर्विस करूँ से माध्यम रे से माने पाई परिबे। आ या द्वारा 350 टा फ्री चैनल पाइबे। ताप ऊर्ध्व 250 टा दे कैन ऑन पेमेंट बेसिस रे पाइबे।